फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। आज इसका पार्ट 1 है, पार्ट 2 कल आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सेटिंग में जाएंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे। ये रहा मेरा साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पे आप अपने जो वॉल्यूम है आगे पीछे कर सकते हैं, जिससे मेरा रिंग वॉल्यूम बढ़ा सकती हूँ। जैसे आप फ़ोन रिंगटोन दिखाएगा आपको एक ऑप्शन, इसमें हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे मुझे काफ़ी सारे अलग अलग तरीके के रिंगटोन मिलते हैं, जैसे कि ये। तो इस तरह आपके मोबाइल में काफ़ी सारे रिंगटोन मिले, लेकिन आप चाहते हैं कि अपने मन पसंदीदा गाने को रिंगटोन बनाएं, तो इसके लिए मैं कल वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।